अरे मेरा बेटा अकेले बैठ के क्या कर रहा है? कुछ नहीं पापा, वीडियो बना रहा था। देखो ना पापा, एक भी सब्सक्राइबर नहीं बढ़ रहा। और अगर अमीर लोग इस पे वीडियो बनाते तो बहुत उनके सब्सक्राइबर बढ़ते। तो बेटा तेरे क्यों नहीं बढ़ रहे? क्योंकि पापा मैं उनके जैसे माँ की कसम नहीं दे रहा हूँ, मैं उनके जैसे भगवान की कसम नहीं दे रहा हूँ, इसलिए नहीं बढ़ रहे। सिर्फ पापा मुझे 81 सब्सक्राइबर चाहिए और ये मिशन मैं अमीर लोगों के जैसे माँ की कसम दे के नहीं पूरा करूँगा, फिर चाहे लोग मुझे करें सब्सक्राइब या ना करें। अरे बेटा क्यों परेशान हो रहा है? हो जाएंगे सब्सक्राइबर। ऐसे नहीं होंगे पापा, कोई बात नहीं भाई, मत करो सब्सक्राइब। मैं आप सबको फिर भी थैंक्स कह रहा हूँ।